हेल्थ प्लस प्रोग्राम्स ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਐਂਡ ਹਸਪੀਟਲ ਸੈਕਟਰ 26 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਹਸਪੀਟਲ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹ ਕਾਲਜ ਵੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਓਪੀਡੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਆਈ ਓਪੀਡੀ ਹੋਵੇ, ਡੈਂਟਲ ਓਪੀਡੀ ਹੋਵੇ, ਗਾਇਨੇਕੋਲੋਜੀ ਓਪੀਡੀ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਨੋਮੀਨਲ ਰੇਟਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਰੋਨਿਕ ਤੋਂ ਕਰੋਨਿਕ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਵੀ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ ਮੈਡੀਸਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਖਾਸੀਅਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਅਤੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਸਨ 1974 ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਸੰਦੀਪ ਪੁਰੀ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ MD ਨੇ ਔਰ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨੇ ਇਸ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਕਾਲਜ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ। ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਇਸ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਨੇ ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਸਟਾਫ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਕਾਲਜ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੈਕਬੋਨ ਉਹ ਟੀਚਰ ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੀ ਹੈਗੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਟੀਚਰ ਕਿਆ ਕਰਨਗੇ, ਜੇ ਟੀਚਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕਿਆ ਕਰਨਗੇ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਟੀਚਰ ਹੈ ਉਹ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਨੌਲੇਜ ਵੰਡ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ 10+2 ਮੈਡੀਕਲ ਪਲੱਸ ਨੀਟ ਪਾਸ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਉਹਦੇ ਬੇਸ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਈਟ ਕੋਟ ਸੈਰੇਮਨੀ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਯੂਨੀਕ ਫੀਚਰ ਹੈ। ਪੁਰਾਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਇਸ ਕਾਲਜ ਕੇ ਸਾਥ। ਔਰ ਮੇਰਾ 22 ਸਾਲ ਕਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ। ਅਭੀ ਮੈਂ ਲੇਟੈਸਟ ਫਰਸਟ ਈਅਰ ਕੇ ਇੰਚਾਰਜ ਹੂੰ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਅਨੈਟਮੀ ਪੜ੍ਹਾਤੀ ਹੂੰ। ਹਮਾਰੇ ਕਾਲਜ ਮੇਂ ਆਜ ਵਾਈਟ ਕੋਟ ਸੈਰੇਮਨੀ ਹੋਈ ਹੈ ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜੋ ਨਿਊ ਐਂਟਰੈਂਟਸ ਹੈ। ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਕਾਲਜ ਮੇਂ ਜੋ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਹੈ ਵੋ ਬਹੁਤ ਥਰੂ ਨੀਟ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਯਹਾਂ ਕੋਈ ਰੈਗਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਬੱਚੋ ਕਾ ਕੇ ਜੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੈਗਿੰਗ ਫ੍ਰੀ ਕੈਂਪਸ, ਇਟ ਇਜ਼ ਸਾਈਕਲਿੰਗ, ਇਟ ਇਜ਼ ਰੈਗਿੰਗ ਫ੍ਰੀ ਕੈਂਪਸ, ਟੋਟਲੀ ਰੈਗਿੰਗ ਫ੍ਰੀ। ਬੇਟਾ ਕੈਸਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਆਪ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜੋ ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਹੈ ਜਿਸ ਮੇਂ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗਲੋ ਹੈ ਬੱਚੋ ਕੇ ਚਿਹਰੋਂ ਕੇ ਉੱਪਰ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੇਖਾ ਗਿਆ ਕਿ ਡਾਕਟਰਸ ਜੋ ਹੋਤੇ ਹੈ ਥੋੜਾ ਸਾ ਡਾਕਟਰੀ ਕਾ ਜੋ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਥੋੜਾ ਮਤਲਬ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਹਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਬੜਾ ਗਲੋ ਹੈ। ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੇਂਗੇ ਕਿ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੋ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਯੇ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸਟੱਡੀ ਹੈ? यस सर, बहुत इंटरेस्टिंग स्टडीज है और साथ साथ जैसे हमें टीचर्स पढ़ाते हैं ऑटोमेटिकली इंटरेस्टिंग बन जाता है। पढ़ाई तो है एक पार्ट, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ हर तरीके की चीज़ें हम इनकॉर्पोरेट करते हैं, इसीलिए इतना ज़्यादा ग्लो है बच्चों के चेहरों पे। बेटा कैसी साइंस के साथ आप जुड़े हुए हो जिसने आने वाले समय में एक नई क्रांति है जो हिंदुस्तानी वर्ल्ड में लानी है, और जिस तरीके से आज होम्योपैथी के साथ क्रोनिक से क्रोनिक बीमारियों का इलाज हो रहा है और लोगों को धीरे धीरे जो है इस पैथी के ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास हो रहा है, और आप यंग ब्लडर्स नई नई क्रिएशंस, नई नई चीज़ें गूगल यूट्यूब और चीज़ें ला ला कर आपने इसमें और नई चीज़ जाने भर दे ली है, क्या कहना चाहेंगे? डेफिनेटली एक फ्यूचर साइंस है, क्योंकि इसमें जो डायनेमिक इफेक्ट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। क्रोनिक इफेक्ट्स तो हैं, मतलब क्रोनिक डिसीज़ के लिए तो हम कर ही रहे हैं वर्क, और जो माइन्यूट डिसीज़ हैं वो ऑलरेडी डिसीज़ मतलब ट्रीट कर रहे हैं। क्रोनिक डिसीज़ जो आ रहे हैं न्यू, उसमें भी हम बहुत ज़्यादा रिसर्च हो रही है, ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छी है यहाँ पर और इस कॉलेज में, वो सब भी बताते ही हैं। कोरोना के एपिडेमिक में जो होम्योपैथी ने एक नया इतिहास क्रिएट किया है, और ख़ास तौर पर चंडीगढ़ में जिस तरीके से बापू धाम कॉलोनी में जब स्टार्टिंग हुई थी इस चीज़ की कोरोना की, तो एक ऐसे लगता था उनको जैसे भगवान हो ये जो होम्योपैथी वाले हैं जो मेडिसिन देने जाते थे, और बहुत बड़ा रोल अदा किया है ये मेडिकल कॉलेज ने 26 ने, क्या कहना चाहेंगे? यस सर, हमारे यहाँ वो मेडिसिन आर्सेनिक दी गई थी जिसने बहुत अच्छा वर्क किया था। मतलब मेजॉरिटी उन्होंने जिन्होंने दिया था उन वो बहुत 65% थे जो उसके उससे सेफ रहे थे, उन्हें कोरोना नहीं हुआ। और हम भी जैसे हम घर पे थे उस टाइम, तो हमने भी वेबिनार्स ऑनलाइन अटेंड करे हैं कि कैसे हम प्रिवेंट कर सकते हैं, जब हम ओपन भी हुए या हम एग्जाम्स देने भी आए हैं तो किस तरह से हम प्रिवेंट कर सकते हैं। WHO के मतलब उसमें आयुष मिनिस्ट्री ने ऑर्गेनाइज किया था वेबिनार। मैडम, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, जैसे आपके प्रिंसिपल सर की बात कर लें, यहाँ के स्टूडेंट, यहाँ के टीचर, यहाँ के प्रिंसिपल, और आप भी यहाँ के स्टूडेंट और यहाँ के टीचर हैं, कैसा महसूस करते हैं इन्हीं डेस्कों के ऊपर इन्हीं बच्चों की तरह? आपने वाइट कोट पहने हुए थे और आज आप पढ़ा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? फर्स्ट डे तो बहुत नर्वस था, बट सैटिस्फैक्शन कि यहाँ से पढ़े, यहाँ से ब्राइट होकर निकले और यहीं पर आए, सो दैट और लोगों का फ्यूचर ब्राइट करें। सी ब्यूटी क्या है होम्योपैथी की, सबसे पहले हम एम्पैथी सिखाते हैं जो ख़त्म हो रही है। मतलब एक पेशेंट को पेशेंट की तरह नहीं ट्रीट करो, ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट करो फर्स्ट प्लेस पे, एंड वो सबसे इम्पॉर्टेंट है। जो हमारी वैल्यूज़ हैं, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, इनकी ग्रूमिंग साथ के साथ हो रही है, वी आर मेकिंग देम नॉट जस्ट डॉक्टर्स बट बेटर ह्यूमन बींग्स, आई थिंक मोस्ट ऑफ दी पीपल विल एग्री। और इतना सेफ मेडिसिन ट्रीटमेंट है,
सो इट इज़ एन ऑनर टू बी एसोसिएटेड विद होम्योपैथी एंड इस कॉलेज के साथ मतलब आई हैव डन माई पीजी फ्रॉम इलाहाबाद तो वहाँ पे चंडीगढ़ कॉलेज का एक अपना नाम भी पड़ा। सर जिस तरीके से सारे टीचर्स आपको बैकबोन मान रहे हैं, स्टूडेंट्स मान रहे हैं, क्या खूबी आप में, क्या कहना चाहेंगे इस मेडिकल कॉलेज के बारे में, होम्योपैथी के बारे में और अपने बारे में? बेसिकली द टीचर्स आर द टीचर्स एंड द स्टूडेंट्स आर द स्टूडेंट्स, बट द ब्यूटी ऑफ दिस कॉलेज इज दैट द स्टूडेंट्स बिकम द टीचर्स, राइट? सो वी आर स्टूडेंट, वी आर मेकिंग द स्टूडेंट टू बी द टीचर। Okay, and you are also the students of this college? I am still now the student of this college because I am teaching and learning. दर्शकों, हेल्थ प्लस प्रोग्राम तुहाडा स्वागत है। अज असीं आए हैं होम्योपैथी मेडिकल कॉलेज, एक ऐसा कॉलेज चंडीगढ़ विखे जो पिछले लंबे समय तो अपनी सेवाएं निभा रहा है। 1974 साल का मेडिकल कॉलेज जदों के होम्योपैथी का जो नाम है, जो होम्योपैथी यह मनिया जाता सीगा कि स्लो प्रोसीजर है होम्योपैथी, लेकिन अज जदों के होम्योपैथी के फील्ड के नई क्रांति जी है आ चुकी है और क्रॉनिक तो क्रॉनिक बीमारियां ने जो रिजल्ट दिता जिदे नाल साडे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी है वह भी इस पैथी नू जिहड़ा हैगा एक बहुत वड्डी इज्जत दी निगाह नाल देख रहे हैं। और असीं आए हाँ गल कर रहे हैं डॉक्टर संदीप पुरी जी दे नाल जो 2016 तो अपनी सेवावां निभा रहे हैं। डॉक्टर संदीप जी, तुहाडा स्वागत है साडे स्पैशल शो च। थैंक यू सर। डॉक्टर संदीप जी, की कहना चाहोगे कि होम्योपैथी एक ऐसी पैथी जिदे विच अज सेफ्टी और क्रोनिक तो क्रोनिक बीमारियां और लाइफस्टाइल डिजीज़ जिहड़ियां कहिंदे जिंदगी भर जिहड़ियां दवाइयां नाल ही बंदे नूं कटना पऊगा, उन्हां दे उत्ते भी तुसीं निजात पा लई है, की कहना चाहोगे? इस तरह जी, होम्योपैथी की पहला जिहड़ी मिथ सीगी वी बहुत स्लो काम करती है, वह हुण बिल्कुल खत्म है। होम्योपैथी दे विच जद सिम्पटम लैंदे ढुकवें सिम्पटम मिलणगे, दवाई असीं ढुकवीं देवांगे ਤਾਂ ਜੇ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 72 ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਡੀਸਿਨ ਆਪਣਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਜਦ ਇਹ ਕਰੋਨਾ ਫੈਲਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਆਫ ਆਯੂਸ਼ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਆਰਸੈਨਿਕ ਐਲਬਮ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦਿਓ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆ ਉਹ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿਣਗੇ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਪੂ ਧਾਮ ਕਲੋਨੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਕੰਟੇਨਮੈਂਟ ਏਰੀਆ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਖੁਦ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਉੱਥੇ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆਰਸੈਨਿਕ ਐਲਬਮ ਵੰਡੀ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੇਨਮੈਂਟ ਏਰੀਆ ਸੀ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਰਸੈਨਿਕ ਵੰਡੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹੇ। ਸਰ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਪਲੱਸ ਟੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਕੋਪ ਨੇ ਮੈਡੀਕਲ ਦੇ, ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦੇ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਅਲਟਰਨੇਟ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਐਸੀ ਸਾਇੰਸ ਜਿਹਦੇ ਸਾਡੇ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਨਾ ਹੋਣ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਮੈਡੀਸਨਸ ਨਾ ਲੈਣੀ ਪਵੇ, ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਯੰਗ ਬਲੱਡਸ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਦੌੜ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਡਾਕਟਰਸ ਪੈਦਾ ਹੋਣ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਥਰੇਪੀਆਂ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਗਾਇਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਡੈਂਟਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਰਜਰੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ BHMS, ਬੈਚਲਰ ਆਫ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਮੈਡੀਸਿਨ ਐਂਡ ਸਰਜਰੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਿਸਟਮ ਔਰ ਸਾਰੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਐਲੋਪੈਥੀ ਵਾਲੇ ਜਾਂ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਵਾਲੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਡੀਪ ਜਾਂਦੇ ਸਾਰੇ ਸਬਜੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਨੌਲੇਜ ਵਧੇ ਔਰ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਿਮਟਮ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹੜੀ ਦਵਾਈ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਦਵਾਈ ਕੱਢਦੇ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਇਨੀ ਵੀ ਪਾਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਓਪਸ, ਗਾਇਨੀ, ਡੈਂਟਲ, ਸਰਜਰੀ, ENT, ਆਈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗੇ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਡੀਪ ਸਟੱਡੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅੰਡਾ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਇਸ ਕਾਲਜ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਹੈ, 1974 ਤੋਂ 47 ਈਅਰਸ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਸ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਔਰ ਇਹ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜਾ ਸਮੇਲ ਹੈ, ਕਲਚਰਲ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਗੇਮਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਕਰੈਕਟਰ ਬਿਲਡ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਪੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਐਸੀ ਨਰਜ਼ੀ ਭਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡਾਕਟਰੀ ਦੇ ਪੇਸ਼ੇ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰਿਸਪੈਕਟੇਬਲ ਪੇਸ਼ਾ ਸਮਝ ਕੇ ਉਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਔਰ ਉਹੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ, ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਦੇ 26 ਸੈਕਟਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨਾ ਹੋਣ। ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਇਹ ਕਾਲਜ ਸਨ 1974 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਦਕਿ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਾਲਜ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕਾਲਜ 1974 'ਚ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ
और इतों जिन्हें भी प्रोडक्ट निकल के गए बहुत हो गवर्नमेंट जॉब एबजॉर्ब हुए हुए और कई की अपनी प्रैक्टिस बहुत अच्छी चल रही है, कई ने अपने मैनुफैक्चरिंग यूनिट लगाए हुए हैं और बहुत अच्छा सब काम कर रहे हैं। और सर जिस तरीके टीचर्स पहले काउंसल करते हो कि यह विद्या का दान है, जो तो टीचर्स आते हैं कि असं बच्चों क्योंकि क्रिएटिव बच्चे ने बच्चों का माइंड सेट बड़ा उच्चा है कि उन्होंने असं उस तरीके पढ़ाना जो उन्होंने मजा आए पढ़ के, और जिदा फॉरन का अच्छा ट्रेंड है भी उस तरीके इंग्लिश स्पीकिंग होर फैसिलिटियां जी है उन्होंने ऐसा रहन कि बच्चों का मैंटल एटीट्यूड बड़ा हाई हो। असी इस तरह है कि बच्चों बहुत ही एक फैमिली एटमोसफेयर किसी बच्चे कोई डिफिकल्टी है साढ़े सारे टीचर हर टाइम तैयार रहेंगे है, कोई किसी डांटता नहीं कोई कुछ नहीं, बच्चे बल्कि पेरेंट्स भी असं कहने भी तुम बेशक छड़ के जाओ असी बच्चों का बिल्कुल पेरेंट्स की तरह ध्यान रखेंगे और उन्होंने सारी कल्चर एक्टिविटीज़ भी सारा हिस्सा लेंगे वो, और सारे चाहे वह यूफोरिया है या कोई होर भी फंक्शन है उस भी बढ़ चढ़ के वह हिस्सा लेंगे है, तो असी उन्होंने नवी तो नवी जी टैक्नीक है वह भी सिखाने हैं। जिस तरह हम 2020 ऑनलाइन क्लासिज हुई तो साढ़े टीचर ने बढ़ चढ़ के उन्होंने सारा कुछ सिखाया। सर असं मानिए कि ऑनलाइन तो तुम पहले ही बहुत ज़्यादा फैमिलियर सके और वो चीज़ जी बड़ी कम आई क्योंकि तो टीचर्स कोई डिफिकल्टी नहीं आई ऑनलाइन, उन्होंने पहला भी ऑनलाइन दीज़ा है क्योंकि होम्योपैथी जिस तरीके हम नए नई चीज़ा लैके आ रहे हो वर्ल्ड क्लास चीज़ा लैके आ रहे हो और वो ऑनलाइन ही आदि ने और वो इस करके तो टीचर जो पहले ही इस चीज़ के लिए परिपक् से। हाँ साढ़े टीचर पहले ही परिपक् से और असी एक समार्ट रूम भी बनाया हुआ सी जिथे टीचर उन्होंने सैमीनार वगैरह लेंदे होंगे सी और वो टीचर्स इस टाइम सारे बड़े खुश है कि तुम पहला ही जिम्मे दूरदर्शी होंगे भी पहले जो समार्ट रूम बना लिया शायद एक प्रॉब्लम आने वाली है तो साढ़े टीचर बड़े खुश रहे। सर जो एटमोसफियर इस कॉलेज मिल रहा जिस तरीके फैमिली एटमोसफियर थोड़े तुम बच्चे क्योंकि इतने कला पंजाब ही नहीं हिंदुस्तान के वक् वक् हिस्सों चो बच्चे आते हैं मेडिकल साइंस के जुड़न के लिए और उन्होंने तुम एक बहुत ही एक घर वर्गा माहौल जोड़ा है टीचर्स मुहैया कराते हैं और प्रिंसीपल साहब खास करके तुम जिन्हें गेट के उत्ते कोई बंदा नहीं खड़ा कदों मर्जी कोई पेरेंट्स तुम्हें आके मिल सकता किसी तरह की बच्चे को भी प्रॉब्लम है किसी टीचर को प्रॉब्लम है तो तुम हमेशा उन्होंने कंधे ना कंधा मिला के और इतों जी मैनेजमेंट है जिदा ये मिशन है कि अभी विद्या दान देना बेचना नहीं है वह भी थोड़े नाल पूरी तरह नाल सहमत है। हाँ साड़ी जी मैनेजमेंट है उन्होंने मोटो है नो प्रॉफिट नो लॉस और वह बल्कि अपने पल्यों ही कुछ ना कुछ कॉलेज में देंगे है और टीचर का पूरा ध्यान रखते हैं और टीचर्स उन्होंने कहा हुआ भी तुम बच्चे का पूरा ध्यान रखना पूरी फैमिली क्योंकि बच्चे बाहरों आते हैं और पेरेंट्स जेडे अजकल थोड़ा पता है बच्चा एक एक या दो दो है और बड़े पोजेसिव होंगे है फिर भी असं सारे उन्होंने ध्यान रखते हैं कोई प्रॉब्लम होए दे आर मोस्ट वेलकम एट एनी टाइम। सर यू आर एन इंस्टीट्यूशन और असं चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से जिदी अज असं स्टार्टिंग कर रहे हैं इस कॉलेज नाल साडा पंजाब प्लस जुड़े और होम्योपैथी एक ऐसी साइंस जिसे तुम ज्ञाता हो जिस दे लिए आप गल कर लिए कि तुम किन्ने स्टूडेंट्स 2016 के टनियोर तो अज तक जोड़े है इतों करके जा चुके हैं और असं चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से तुहाडियां जिस तरीके अज लोगों को दसिया कि पैथी के आह चीज़ा ने होर लोगों को असं मिलाइए और यूजफुल टिप्स है जोड़े उन्होंने साझे कराइए थोड़ा सानू समा देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। मैं एक ही गल कहांगा कि मैं इस कॉलेज नाल सन 1978 तो ही समझ जुड़िया हुआ है एज ए स्टूडेंट 1978 तो 1982 फिर 83 तक इंटर्नशिप की फिर 84 के मैं एज ए टीचर ज्वाइन किया 2016 तो मैं एज ए प्रिंसीपल इस कॉलेज हैगा और मैं इस कॉलेज की एक एक मुसीबत तो वाकफ है जो जो है ओकड़ आई हूँ इस टाइम असी ऑपरेशन थिएटर भी ओपरेशनल कर लिया है जिथे रोज़ 7-8 ओपरेशन हो रहे हैं और साड़ी ओपीडी जी है रोज़ की अप्रोक्सीमेटली कोविड तो पहला 250 की सी ते हुण इस टाइम जी 100-125 फिर भी साड़ी ओपीडी चल रही है। थैंक यू सर। वेलकम वेलकम।